हाय दोस्तों, ये एक लॉजिटेक का कीबोर्ड है जो वायरलेस कीबोर्ड है। अभी हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो स्पेशली लैपटॉप के वास्ते ही है और ये 1500 को गिरा है मेरे को, लेकिन इसका रेट आ गया इसके अंदर 1645 रुपये है MRP, लेकिन 1500 भी आया है ये। चलो हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और लैपटॉप को लगा के चेक करेंगे कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। ये है कीबोर्ड जो छोटा सा, इधर माउस है और ये उसका डोंगल है और इसके अंदर 4 बैटरी दिया गया है। जो GP कंपनी की बैटरी है, लॉजिटेक की तो नहीं होती है, इसलिए मामूल बैटरी है। बहुत छोटा सा है, एकदम ज़बरदस्त लुकिंग है, वाइट एंड रेड में। इसके अंदर यूज़र गाइड है, इस सब हम बाजू रखेंगे। ये देखिए, अरे बहुत छोटा है, अच्छा दिख रहा, बहुत छोटा है और बहुत बेहतरीन दिख रहा। इसका लुकिंग भी बहुत अच्छा है, जैसे लैपटॉप के कीज रहते हैं वैसे ही ऐसी कीज भी। और यहाँ पर से बैटरी डाल सकते हैं, यहाँ पर इसकी बैटरी डाल सकते हैं और इसको माउस को यहाँ पर डाल सकते हैं बैटरी। तो हम बैटरी डालेंगे माउस में और कीबोर्ड में। ये जो रिमोट में आते हैं ना, वो साइज के है बैटरीज। हम इसको, मेरे पास लैपटॉप है डेल का, उसको हम कनेक्शन करके देखेंगे, कनेक्टिंग करके। देखिए, मैं कीबोर्ड माउस का डोंगल अब लैपटॉप में लगा रहा हूँ। देखिए, कनेक्शन हो चुका है। मैं यही माउस यूज़ कर रहा हूँ। देखिए कनेक्शन हो चुका है। अब मैं जो माउस यूज़ कर रहा हूँ वही सही चल रहा। और देखिए, कीबोर्ड भी वही है, विंडो सारा, और बहुत बेहतरीन है वायरलेस इसका, बहुत स्पीड कैचिंग है इसकी। ओके दोस्तों, ये था लॉजिटेक का वायरलेस कीबोर्ड माउस का अनबॉक्सिंग और रिव्यू, जो मैंने लैपटॉप को लगा के आपको दिखाया है। अगर चाहे वीडियो आपको पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिए। ओके दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।